Our next Bharatiya Manavta Vikas Puraskar Award and guest of honor, awardee and guest of honor is Dr. Lenin Raghuvanshi. Dr. Raghuvanshi grew up in Uttar Pradesh, where he saw unequal relationships between men and women, with the men being stronger, violent, and controlling the women. He chose a different path for himself and went on to become one of the founding members of People's Vigilance Committee on Human Rights, a Varanasi-based NGO which works for the upliftment of the marginalized sections of the society. He's also a Dalit rights activist. His work has been recognized with awards like Gwangju Human Rights Award 2007, the ACHA Star Peace Award 2008, and the International Human Rights Prize of the City Award. Ladies and gentlemen, please give a big round of applause to Dr. Lenin Raghuvanshi, and can we have the AV after the award, please? Can we just see the AV and then we'll have a few words from you, sir. Runs through Varanasi, the most popular pilgrimage point for the Hindus. But another face of Varanasi is poverty. In this poor region, the poorest are Dalits. They are regarded as outcasts, living wretched and miserable lives. About a 40-minute drive away from the center of Varanasi, Ahiravir, a Dalit village, is there. Recently, a 25-year-old young man, Gudu, was abducted and battered brutally by those of higher castes. Due to the trauma of the experience, Gudu has been unable to do anything until now. This is what typically happens to Dalits. This is the office of the People's Vigilance Committee on Human Rights at the center of Varanasi. The PVCHR is a Dalit rights advocacy group that examines and solves discrimination and exploitation against Dalits. It protects the human rights of Dalits. The group is led by Lenin Raghuvanshi. He is a Kshatriya, but has become a friend of Dalits. He built the committee in 1996 and has spent the last 13 years working for it. Yeah, you look that because in the 3000 year, you just snitch out, we upper caste people, snitch out, just robber, we are robber, dacoits. All lands, educations, culture, everything's to us. So I feel sometimes very frustrated, psychologically frustrated. But slowly, slowly I thought, if I'm living this Kshatriya's thing, I become human. And so this is my regeneration from Kshatriya's to the human, my rebirth. Can we have a big round of applause to that AV, please? And Dr. Raghuvanshi, can we have a few words? And thank you so much, Ashutosh and Manjari. Sir, can we have a few words? Professor Arindam, power brands, ladies and gentlemen. पहले तो PVCHR की तरफ से और उनके साथियों की तरफ से उनके जो 70,000 सदस्य हैं उनकी तरफ से ये पुरस्कार देने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया आपको. और सबसे महत्वपूर्ण बात ये है कि हिंदुस्तान के अंदर जो समस्याएं आ रही हैं वो दो तरह की समस्याएं हैं. एक तो कॉग्निटिव प्रॉब्लम है जो काशी में बैठ करके गुरुकुल कांगड़ी में पढ़ते समय अपने गांवों में अपने घरों में एक अच्छी बात थी. पिता कम्युनिस्ट थे, बाबा ग्रैंडफादर थे, फ्रीडम फाइटर थे, उनसे एक मौका मिला और एक जो अपॉर्चुनिटी मिली और जो एसेस मिला जो है राहुल सांस्कृतायन के थ्रू बाबा साहब के पास पहुंचने का, उस कॉग्निटिव फैक्टर्स के खिलाफ लड़े वो था कास्ट सिस्टम एंड पैट्रियार्की. और इस इलाके की कास्ट सिस्टम और पैट्रियार्की एक स्पेशल किस्म की हेजमोनिक मैस्कुलिनिटी को बनाता है और कल्चर ऑफ साइलेंस को बनाता है. और कई कॉरपोरेट्स, यहाँ तो काफी अच्छे कॉरपोरेट्स हैं कि कई कॉरपोरेट जो न्यू लिबरल पॉलिसीज, डेमोक्रेटिक कैपिटलिज्म की जगह न्यू लिबरल पॉलिसीज को बढ़ा करके कल्चर ऑफ साइलेंस चाहते हैं नीलगिरी की पहाड़ियों से लेकर और जगहों तक. और उन दोनों ने मिल करके जो बाबा साहब के संघर्ष के बाद राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने जो हिंदुस्तान के अंदर
जो फासिज्म लाने की कोशिश की है उसने कॉर्पोरेट के न्यू लिबरलिज्म फासिज्म के साथ मिलकर एक कॉर्पोरेट फासिज्म बनाया है जो कल्चर ऑफ साइलेंस पे आधारित है, और बिना ब्रेकिंग द कल्चर ऑफ साइलेंस इट इज इम्पॉसिबल टू क्रिएट द रेजिलियंस एंड टू एस्टैब्लिश एनी सस्टेनेबल डेवलपमेंट। इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आखिरी आदमी के साथ आप किस तरह खड़े हैं, जो गांधी जी का तालिस्मान था, जो बाबा साहब का कहना था कि गांव में डेमोक्रेटिक रिपब्लिक्स में कौन रहेगा, वही अपर कास्ट मैन जो है, तो वो सोशल डेमोक्रेसी आप कैसे देंगे? और बिना उसको दिए मैं आपको बता रहा हूं कि असली हिंदुस्तान आप नहीं बना सकते, कॉर्पोरेट फासिज्म के खिलाफ नहीं लड़ सकते, जो है आप दूसरे की आवाज नहीं सुन सकते। मुझे अच्छी तरह से याद है कि मेरे बाबा जब हम गांव में रहते थे अपने घर में तो हम लोगों के वोट पड़ा करते थे, किंतु अपने पिता के पास जब आया कम्युनिस्ट तो वहां वोट नहीं था, वो डिक्टेट किया करते थे और सोसाइटी ऐसी थी जो डिक्टेट किया करती थी। कब हम दूसरे को सुनेंगे और डिसेंट को प्यार करेंगे? बिना इसके कुछ चीजें नहीं हो सकती। आखिरी बात, हम जैसे लोग इसलिए इंसान बने, हमारे अंदर इंसानियत इसलिए आई क्योंकि दलितों ने हमें सिखाया, एक महत्वपूर्ण भोथू मुसार ने, कि अपर कास्ट के पास तीन चीजें हैं, पैसे की ताकत है, अगर आप लड़ोगे तो करप्ट होगे, देख लो बहन जी को जो है दिक्कत होगी आपकी, अगर आप उनके साथ बंदूक से लड़ोगे उनके पास मसल्स पावर है तो नक्सलाइट और माविस्टों की जो प्रॉब्लम है स्टेट मारेगी, परंतु उनके पास संगठन है, इसलिए हमको एक ऐसा संगठन बनाना है जिस संगठन में दलित, ओबीसी, महिलाएं, प्रोग्रेसिव जो है, कैपिटलिस्ट जो है, और जो न्यू लिबरल पॉलिसीज के खिलाफ खड़े हों, फासिज्म के खिलाफ खड़े हों, कास्ट सिस्टम के खिलाफ खड़े हों, पैट्रियार्की के खिलाफ खड़े हों, जो प्लुरिज्म और डाइवर्सिटी को बचा सके, वो मिल करके जब तक नहीं लड़ेंगे आप असली हिंदुस्तान नहीं बना सकते। थैंक्स टू प्रोफेसर इंदम एंड पावर ब्रांड कि उन्होंने जो बातचीत कही थी। अभी हम लोगों ने ये पैसा हम नव दलित प्रोसेस को दे रहे हैं, और जो नल दलित प्रोसेस में अभी जिग्नेश मवानी और ये लोग गए थे जहां ये बातचीत हुई थी कि 600 साल पहले कबीर कहता है बनारस में, को बावन को सुदा एक चाम एक गुदा है, और लड़ता है जो है, उस समय तो जो है मॉब लिंचिंग नहीं हो रही थी, परंतु मुसोलिनी और हिटलर की आत्मा ने हिंदुस्तान को और मेरी दादी के धर्म को, मैं तो बौद्धिस्ट हो गया पर मेरी दादी के धर्म सनातन को जो संकट पैदा किया है अगर उसको भी बचाने की मादा है तो उनको जो मुसोलिनी और हिटलर की आत्मा से मुक्त करना होगा। अगर बिना उसको मुक्त किए आप एक अच्छा हिंदुस्तान और सस्टेनेबल डेवलपमेंट का हिंदुस्तान आप नहीं बना सकते। थैंक यू सो मच सर। कैन यू प्लीज हैव प्रोफेसर जे के मित्रा टू कम ऑन स्टेज टू गिव अवे द चेक अलोंग विद प्रोफेसर अरुण चौधरी टू सर। बिग राउंड ऑफ अप्लॉज प्लीज।